कल भारत के रक्षा मंत्रालय की तरफ से एक बड़ा फैसला लिया गया है जो कि सुखोई 30 MKI के AL-31 इंजन टेस्ट बेड को लेकर के है, जहां पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा AL-31 इंजन के टेस्ट बेड को स्टैब्लिश करने के लिए जो फंड्स हैं ये अप्रूव कर दिए गए हैं। और यहाँ पर आत्मनिर्भरता को भी ध्यान में रखा गया है और बहुत सारे क्रिटिकल कंपोनेंट्स हैं जिनको सब्स्टिट्यूट किया जाएगा और उनमें सुपीरियर इंडियन मेड जो अल्टरनेटिव्स हैं इनका इस्तेमाल किया जाएगा। उद्देश्य यहाँ पर क्लियर है कि सुखोई 30 MKI के ये जो इंजन है इनकी पावर को इन्हेंस करना, इनके सर्विस लाइफ को इम्प्रूव करना और एक लंबे समय तक ये ऑपरेशनल बने रहें उसको सुनिश्चित करना।